इतने टॉयज लाके देते हैं, ये क्या तुम 10 रुपए की प्लास्टिक की बॉटल से तुम खेल रहे हो? क्या गर, क्या गर। एक काम करती हूँ, मैं कबाड़ी वाले को बोलती हूँ, वो सारी की सारी बोतलें ना तुम्हें दे दिया करेगा। दो इधर दे दे। अरे क्या गुर, गुस्सा क्यों कर रहा है? दे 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 दे। इतने टॉयज किस काम के हैं? किसी को दे दे तुम्हारे टॉयज, जब तुमने इन्हीं प्लास्टिक की 2 रुपए की बोतलों से खेलना है।